एक खबर आई है जिसने पाकिस्तान के होश उड़ा दिए हैं। पाकिस्तानी सीमा के पास पोखरण में फील्ड फायरिंग अभ्यास के दौरान भारत की मिसाइल मिसफायर हो गई। अभ्यास के दौरान 3 सरफेस टू एयर मिसाइलें अपना रास्ता भटक गई। भारतीय सेना के अधिकारियों के मुताबिक मिसाइलों में उड़ान के दौरान विस्फोट हो गया और ये मिसाइलें खाली इलाके में जा गिरी। इन मिसाइलों का मलबा आसपास के खेतों में गिर गया। सेना ने कहा है कि इससे जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है और मामले की जांच शुरू कर दी गई है। अब हमने आपको यह खबर तो बता दी कि भारत की 3 मिसाइलें मिसफायर हो गई, लेकिन अब यह कौन बताएगा कि इस घटना के बाद पाकिस्तान का ब्लड प्रेशर और दिल की धड़कनें कितनी बढ़ गई हैं। जब से यह खबर आई है तभी से पाकिस्तान की मीडिया में इसकी चर्चा हो रही है। कई लोग तो सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि पाकिस्तान ने तो अपने इलाकों को चेक करना शुरू कर दिया है। लोगों ने तो यहां तक कहना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान देख रहा है कि जिन चीजों को वो रात को रखकर सोया था वो अपनी जगह बची भी हैं या नहीं। अब लोगों का क्या कहें, लोग तो कुछ भी बोलते हैं। लेकिन आपको बता दें कि भारत की ये तीनों मिसाइलें पाकिस्तान में नहीं गिरी हैं। इनका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। ये मिसाइलें तो भारत में ही कुछ टेक्निकल खराबी के कारण गिर गई थी। इनमें से 2 का मलबा तो मिल भी गया है और तीसरी का भी मिल ही जाएगा। आपको बता दें कि ऐसी खबरें बेवजह पाकिस्तान की नींद उड़ा देती हैं। अब पिछले ही साल 9 मार्च के दिन गलती से भारत की एक ब्रह्मोस मिसाइल रास्ता भटक गई थी और पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर तक घुस गई थी। भारत ने उसी समय कह दिया था कि यह मिसाइल अनजाने में चल गई है। इस घटना के बाद भारत ने एक्शन भी ले लिया था, लेकिन पाकिस्तान तभी से बोल रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि मिसाइल गलती से चल गई और ये मिसाइल हमारे देश में अंदर तक कैसे घुस गई। अब सोशल मीडिया पर लोगों ने इस बात का भी जवाब देना शुरू कर दिया है। ये लोग कह रहे हैं कि ऐसा सवाल चीन से पूछो कि भारत की मिसाइल पाकिस्तान में कैसे घुस गई, क्योंकि पाकिस्तान की सीमा पर तो चीनी एयर डिफेंस सिस्टम लगा था।